2022 में जब पूनो कॉलोनी में सैलाब आया था तो हमारे यहाँ के कच्ची मिट्टी के घर बने हुए थे जो बारिशों में बिल्कुल गिर गए थे। सारी दीवारें गिर गए थे क्योंकि मिट्टी के बने हुए थे। और फिर 2022 में जब हेरिटेज फाउंडेशन मैडम यास्मीन लारी का प्रोजेक्ट यहाँ पे आया तो उन्होंने हमें इस तरह के शेल्टर बना के दिए, बांसों के बने हुए। इसमें बांस लगे, फिर इसके ऊपर हमने मट्टी की लिपाइयाँ की हुई है और ये मजबूत है और हम इसमें बहुत खुश है। ये घर महफूज है हमारे लिए। अभी जब हेरिटेज फाउंडेशन का यहाँ पे प्रोजेक्ट लगा, इसके बाद हमारे यहाँ पे बारिशें आती है तो हमारा नुकसान कुछ भी नहीं होता। सिर्फ दीवारों की जो मट्टी है ना वो थोड़ी बहुत डैमेज होती है, फिर गांव वाले इसको दोबारा लिपाइयाँ कर देते हैं।